જેવા અનેક વિવિધ પાત્રો ગરબા એક જ મંચમાં જોઈ શકાય છે આ ગરબા લોકોનું આકર્ષણનું કેન્દ્ર બની રહ્યું છે ભારત માતા પટેલ પટેલ ગરબી इस गरबी में मुझे एकदम आनंद आता है मैं हमारे ब्रह्म समाज की गरबी में भी नहीं जाता हूँ यहाँ पर आता हूँ यहाँ देश देवी देवताओं जो अभी इस दुनिया में लुप्त होती जा रही है मेरा सब लोगों को यही एक अच्छा सा मैसेज है कि आप लोग प्राचीन गरबा पर खेलिए माता जी की आराधना कीजिए देश देवी की आराधना कीजिए माँ भगवती की आराधना कीजिए माँ नवदुर्गा की आराधना कीजिए ताकि माता जी का आशीर्वाद हम हम पे सदा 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 और सदा के लिए हमेशा पर आवकार्य रहे हम सब सोसाइटी वाले मिलकर इस गरबी मंडल का आयोजन कर रहे हैं इस इस गरबी में हम पहले लड़कियाँ फिर लड़के और फिर हम धार्मिक और ऐतिहासिक पात्र वेशभूष धारण करके गरबा खेलते हैं जिसका महत्व बहुत है हमारी सांस्कृतिक पारं रीति रिवाज से हम ये गरबा आयोजन कर रहे हैं पिछले पैंसठ साल से जिसमें हम लड़कियाँ लड़के और ऐतिहासिक और धार्मिक पात्रों जैसे कि गणेश भगवान है शंकर भगवान है हनुमान है राम है लक्ष्मण है और ऐतिहासिक पात्रों में टीपू सुल्तान है शिवाजी महाराज है वगैरह पात्रों का वेश धारण करके गरबा खेल रहे हैं। हम सालों से इधर नवरात्रि देखने आते हैं बिकॉज क्योंकि प्राचीन काल की जो नवरात्रि है वो अभी लुप्त होती जा रही है इसलिए हम इधर देखने आते हैं इधर जो जिस तरीके से ये लोग वेश धारण करके खेलते हैं गरबा जैसे तो ऐसा ही लगता है जैसे साक्षात भगवान जी हमारे साथ खेल रहे और माता जी की आराधना कर रहे हैं शंकर जी श्री राम जी श्री लक्ष्मण जी गणपति जी और हनुमान जी और काफी सारे ऐसे वेश धारण किए जाते हैं हाँ टीवी में तो देखते हैं बट यहाँ पे देख के ऐसा लगता है जैसे हमारे सामने ही है ये सब जामनगर माँ छायका थी भारत माता आदर्श गरबी मंडल में गरबी थी रही है પ્રાચીન કાળમાં જે પાત્રો હતા તેને નજદીકથી નિહાળી શકાય છે એ પણ એક જ મંચ પર અલગ અલગ પાત્રોને મેકઅપ માટે બે કલાકથી વધુ ટાઈમ લાગે છે પોતાનો પાત્રને ખાસ ધ્યાન રાખી તૈયાર થઈને મંચ પર જઈને ગરબા રમે છે જે એક મેસેજ અપાય છે કે લોકો અને નાના બાળકોને આપણો ધાર્મિક અને ઐતિહાસિક પાત્રો ભૂલતા જાય છે તેને યાદ માટે જે પાત્રોના પરિધાન પહેરીને ગરબા રમે છે અને પ્રાચીન ગરબા અને અર્વાચીન ભૂલતા પણ લોકો ભૂલી ના જાય અને યાદ કરવા માટે